अल्लाह के बनाए इन पंछियों की आवाज सुनकर आप हंसेंगे या तो फिर डर के मारे भाग जाएंगे। नंबर 3, कैसोवरी। इसकी आवाज तो बिल्कुल एक मॉन्स्टर की तरह है। नंबर 2, कीवी बर्ड। इस बर्ड की डरावनी आवाज अगर आपने रात में सुनी तो सोचो आप पर क्या हाल होगा। और अब लास्ट वाले को देखने से पहले अगर आप भी मानते हो कि अल्लाह हर एक चीज को सबसे बेहतरीन बनाता है बिल्कुल इन पंछियों की तरह, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में यस जरूर लिख दीजिएगा। नंबर 1, व्हाइट बेलबर्ड। इस परिंदे की आवाज बिल्कुल एक सायरन की तरह है।